अब आप मुझे बताएंगे रेफ्रिजरेटर क्या होता है? एनी मतलब आइडिया? अप्लायंस वाला? मतलब अप्लायंस से भी आप को रिलेट कर सकते हैं, इट्स नॉट अ प्रॉब्लम। एक ऐसा सिस्टम जो कि चीजों को ठंडा रखता है। जो उन चीजों को ठंडा रखता है, ठीक है। एंड हम्म। अ डिवाइस हम्म। विच कन्वर्ट्स मैकेनिकल एनर्जी हम्म। टू हीट एनर्जी। हम्म। सो आप हैव यू हर्ड दैट रेफ्रिजरेटर में एक पार्ट होता है जिसका नाम है कंप्रेशर? हैव यू हर्ड? हम्म। yes। कंप्रेशर पे 10 साल की वारंटी रहती है। हाँ हाँ। और कंप्रेशर के अंदर एक गैस भरते हैं, सीएफसी टाइप का कुछ। हम्म। सो बेसिकली दैट इज नथिंग बट दैट इज अ सिस्टम। ओके। उस गैस को कंप्रेस करता है, उस गैस वो फिर गैस वो एक्सपैंड होता है, फिर कंप्रेस होता है, फिर एक्सपैंड होता है, फिर कंप्रेस होता है, एंड द प्रोसेस गोज ऑन। हम्म। फाइन। हाँ। तो रेफ्रिजरेटर क्या कर रहा होता है? लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज द रेफ्रिजरेटर डूइंग। तो रेफ्रिजरेटर क्या करता है कि सपोज दिस इज द रेफ्रिजरेटर, हम्म। दैट इज द कंप्रेशर जो आपके रेफ्रिजरेटर में उसकी बात कर रहे हैं। ओके। ठीक है, क्योंकि कंप्रेशर से ही फ्रिज चल रहा होता है, बाकी तो कंप्रेशर को चलाने के लिए सिस्टम बना होता है। हम्म। सो रेफ्रिजरेटर को वर्क मतलब रेफ्रिजरेटर चले इसके लिए हम्म। आप क्या करते हैं? बिजली का वो लगाते हैं, हाँ राइट। इलेक्ट्रिसिटी आती है, इलेक्ट्रिसिटी गेट्स कन्वर्टेड टू मैकेनिकल एनर्जी, ओके। हम्म। एंड दैट मैकेनिकल एनर्जी इज कन्वर्टेड टू हीट एनर्जी। ओके। तो हम्म। यहाँ पे इसका काम क्या होता है कि आपके फ्रिज जो हम्म। रेफ्रिजरेटर है, ठीक है, इसके हम्म। हम्म। अंदर हम्म। कुछ हीट पिक करना वहां से, हम्म। Q1, लेट्स से हाँ। Q1 हीट पिक करना या हम्म। Q हीट पिक करना वहां से। हम्म। सोर्स से वो Q हीट पिक करता है, लेकिन इस हम्म। बार जो सोर्स है, सोर्स का टेम्परेचर T1 और सिंक का टेम्परेचर T2 है। लेकिन इस बार हम्म। क्या हो गया कि T1 इज लेस देन T2। हीट इंजन ओके। में क्या होता था? हीट इंजन में यहाँ पे यदि बात करें, हीट इंजन में T2 यहाँ, T1 से कम हो। हाँ T2 जो था वो कम था, यहाँ पे T2 इज हम्म। लेस देन T1, मतलब सिंक इज एट लोअर टेम्परेचर। कार ओके। का जो आपका इंजन है वो हायर टेम्परेचर पे है। तो नेगेटिव एफिशिएंसी किसमें आप कह रहे हैं? रेफ्रिजरेटर में। अभी बात करते हैं ना नेगेटिव एफिशिएंसी। ये समझ में आया आपके? हम्म। तो फ्रिज के अंदर जो सोर्स है वहां से हीट पिक कर रहा है क्यू, दैट इज एट हम्म। अ लोअर टेम्परेचर T1, हाँ राइट। एंड इट डंप्स दिस टू द सराउंडिंग। ये हम्म। सराउंडिंग में डंप कर रहा होगा इस हीट को। हाँ। लेकिन अकॉर्डिंग टू सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, according to second law of thermodynamics, it says that it is not possible to move heat from lower temperature to higher temperature हम्म। without the help of external work. ओके। हम्म। फाइन। सो हम्म। आप क्या कर रहे हैं कि यदि आप लोअर टेम्परेचर से हायर टेम्परेचर पे हीट को डंप करना चाहते हैं, देन यू हैव टू टेक हेल्प ऑफ एक्सटर्नल वर्क। हम्म। मतलब इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू मैकेनिकल वर्क किया जाएगा। हाँ राइट। सो दिस टाइम वर्क इज बीइंग डन ऑन द सिस्टम, वर्क इज हम्म। नॉट बीइंग डन बाय द सिस्टम। राइट। गॉट इट? तो हम्म। ये जो वर्क है ये बिजली से कन्वर्ट हुआ मैकेनिकल वर्क। हम्म। ये मैकेनिकल वर्क भी जो है वो हम्म। भी हीट के तरह सिंक में डंप हो जाएगा। तो यहाँ पे समथिंग Q डैश हीट डंप हो रहा है। तो दिस ओके। Q डैश इज Q प्लस W। हम्म। जो हीट, जो इलेक्ट्रिसिटी मैकेनिकल में कन्वर्ट हुआ वो भी हीट में कन्वर्ट हो गया, क्योंकि रेफ्रिजरेटर इज व्हाट, विच कन्वर्ट्स मैकेनिकल एनर्जी टू हीट एनर्जी। हाँ राइट। मतलब वर्क डन को वो हीट एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया है। तो हम्म। दिस गेट्स कन्वर्टेड टू हीट एनर्जी एंड डम्प्ड इनटू द सिंक। राइट। हाँ। अंडरस्टूड दिस यस। मैकेनिज्म? हम्म। ठीक है। सो
we cannot define efficiency, because efficiency तब define होता है किसी सिस्टम के लिए जो वर्क कर रहा होता है. It is not doing any work. Because it is not doing any work. We can't define efficiency, so we define here, we define coefficient of performance. Okay, गुरशीष, समझ में आया यहाँ तक कि रेफ्रिजरेटर क्या होता है? So हम कोफिशिएंट, what do you think कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या होता होगा यहाँ पे? मतलब टोटल हीट एनर्जी से कितनी हीट एनर्जी लेके हायर टेम्परेचर में भेजती. मतलब रेफ्रिजरेटर आप बाय करने जाएंगे, फ्रिज आप बाय करने जाएंगे, तो वहां पे क्या देखेंगे? कितना इलेक्ट्रिसिटी लगा और कितना हीट एक्सट्रैक्ट करके वो बाहर फेंका, यही देखेंगे ना. हाउ मच कूलिंग इट इज डूइंग एंड हाउ मच एनर्जी इट इज टेकिंग. फाइन. तो वी डिफाइन कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस एज heat extracted from source divided by work done on system. इस तरह से हम डिफाइन करते हैं. तो दिस कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस इज Q, क्योंकि ये एक्सट्रैक्ट कर रहा है, इसके लिए W वर्क लग रहा है. So you can even define coefficient of performance because Q plus W is equal to Q dash. So you can even write Q dash minus Q as W. So coefficient of performance can be written as Q upon Q dash minus Q. And इन सब पे mod put करना है, हर जगह पे mod आपको put करना होगा. ऊपर भी मैं mod put करता हूँ क्योंकि heat dumped जो आता है वो हमेशा नेगेटिव आएगा, तो कहीं आप नेगेटिव को पॉजिटिव ना कर दें, इसलिए I put a mod here. समझ में आ गया हीट इंजन और रेफ्रिजरेटर, एफिशिएंसी, परफॉर्मेंस. दिस इज ऑल यू नीड टू नो.